नमस्कार दोस्तों, आज हम एलजी की फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन को ठीक करने वाले हैं। जिसमें हमारी प्रॉब्लम है, जब स्पिन करते हम तो इसमें कट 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 बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है और वॉश में अपनी नॉर्मल चलती है। तो देखिए इसमें किस तरह आवाज़ आती है। मैं इसे ऑन करता हूँ तो देखिए जैसे कि आप देख पा रहे होंगे इसमें कितनी भयानक आवाज़ आ रही है। सुनिए आप। जैसे आप सुन पा रहे होंगे इसमें इस तरह की आवाज़ आ रही है। अगर आपकी वॉशिंग मशीन में भी इसी तरह की आवाज़ आए तो आप उसे कैसे ठीक करेंगे वो हम इस वीडियो में अभी देखने वाले हैं। अब हम इस डोर को ओपन करके इस ड्रम में देखेंगे। ड्रम को हिला के देखेंगे कहीं अपना एक तरफ तो नहीं जा रहा है। तो ये हमारा ड्रम तो वैसे ठीक है। कई बार क्या होता है अपने ड्रम में जो सस्पेंशन रोड जो रहती है, जो स्प्रिंग रहते हैं, वो अगर लूज़ हो जाते तो भी ये प्रॉब्लम हमें देखने को मिलती है। लेकिन वो ठीक है। तो अब हमें ये खोल लेना है, स्क्रू जो मैं खोल रहा हूँ, जिससे अपना जो पल्स हीटर है ये बाहर आ जाएगा। फिर हमें इसके नीचे जो अधिकतर प्रॉब्लम आती है वो यहीं से आती है। तो हम देखने वाले वो कहाँ से आती है। तो आप वीडियो में बने रहिए लास्ट तक ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके और आप आसानी से ये प्रॉब्लम को घर पर ही ठीक कर सकते हैं बिना किसी मैकेनिक को बुलाए। तो देखिए बिल्कुल ईजी अपना पल्स हीटर बाहर आ गया है। अब देखिए इसमें नीचे जो अपनी प्रॉब्लम आती है, देख पा रहे होंगे जैसे ये जो अपना नट रहता है यहाँ पे गैप आ जाता है तो भी ये प्रॉब्लम आती है। फिर ये जो तीन देख पा रहे हैं टूट जाते हैं तो भी दिक्कत आती है। अब देखिए जैसे मैं इसको घुमा रहा हूँ तो आप जरा गौर से देखिए, एक मिनट। अब देखना, ये देखिए अपनी इसमें पिले आ चुकी है। जो गियर बॉक्स लगा ऊपर अपना एक नट टाइट है और इसके बीच में जो अपना ड्रम लगा है इसमें गैप आ गया है। देखिए फिर ये जैसे आप देख पा रहे होंगे ये प्रॉब्लम अपनी इस वजह से आ रही है। दोस्तों इस प्रॉब्लम को हम ठीक करेंगे। ये प्रॉब्लम को हम देखेंगे नट ख़राब है या अपना कुछ और ख़राब है। तो इसको हम खोल लेते हैं। इसको आप इस तरह का पाने से भी खोल सकते हैं, एडजस्टेबल रिंच से, या फिर एक गोटी जो बोलते हैं अपना टाइमी टाइप में, उसमें 38 नंबर की टाइमिंग यहाँ पे लग जाएगी, उससे भी ये खुल जाएगा। मैं इसी को यूज़ करता हूँ क्योंकि ये हर जगह काम आ जाता है। तो दोस्तों आप जैसे देख पा रहे होंगे ये मैंने खोल लिया। अब हम इसमें देखेंगे कहीं इसमें थ्रेड तो ख़राब नहीं है। तो जैसे मैं देख पा रहा हूँ इसमें थ्रेड वगैरह सब एकदम ओके है। अपनी जो दोस्तों प्रॉब्लम है वो कहीं और है। दोस्तों वो प्रॉब्लम है हमारी इस वाइसर में जो पड़ा है। और यहाँ पे अपने थ्रेड भी देख लेंगे कहीं इसकी थ्रेड कट तो नहीं गई। अपनी प्रॉब्लम इस वाइसर में है। जो इसमें करू बने रहते हैं जो लॉक करते हैं इस ड्रम को, वो ये वाइसर क्या है प्लेन हो चुका है। इस वजह से हमें प्रॉब्लम आ रही है। सिर्फ एक वाइसर की वजह से प्रॉब्लम आ रही है। इसको हम दूसरा तो अभी मेरे पास है नहीं, मैं बाद में आके लगाऊंगा। लेकिन अभी कस्टमर का काम हो जाए इसलिए मैं इसमें एक जुगाड़ बना के चला जाऊंगा। ठीक है दोस्तों, इस वाइसर की जगह मैं एक ये वाइसर भी लगाऊंगा। इसकी जगह एक दूसरा जुगाड़ लगाने वाला हूँ एक प्लास्टिक का, जिससे अपना जो गैप है वो मेंटेन हो जाए। तो जैसे देखिए एक ये मैं वाइसर लगा लेता हूँ। पहले ये लगाता हूँ जो मैंने काटा है, जो अपनी लाइट की डिब्बी रहती है छत में रखते हैं उसको काट के, और ये मैंने वाइसर रख दिया। इससे क्या होगा दोस्तों, ये नट जो टाइट करेंगे वो अच्छे से इस पर फोर्स पड़ेगा ड्रम पे, तो ये हिलेगा नहीं, अच्छे से टाइट हो जाएगा। क्योंकि मेरे पास अभी वाइसर नहीं है इसलिए मैं इनका काम चल जाए इसलिए थोड़ा जुगाड़ बना रहा हूँ। और दोस्तों जैसे आप जानते हैं इंडिया जुगाड़ पे ही चलता है। तो मैं इसको अभी ऐसे लगा दिया हूँ ताकि इनका काम ना रुके। और अब हम इसे अच्छे से टाइट कर देंगे। काफ़ी यहाँ पे फोर्स लगाना पड़ता है टाइट करने के लिए और खोलने के लिए भी। तो इसको ध्यान से टाइट कर दिया है मैंने। अब हम इसे टेस्ट करेंगे मूव करके। तो देखिए गियर बॉक्स और अपना जो ड्रम साथ में मूव हो रहा है। पहले जैसे अपना हिल नहीं रहा है। तो जो हमारी प्रॉब्लम थी उस वाइसर ख़राब होने की वजह से ही थी। इस वजह से हमें ये कट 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 की आवाज़ मिल रही थी। तो अभी आपको वो भी टेस्ट करके दिखाएंगे अभी कि इसमें आवाज़ आ रही है या नहीं। तो पहले हम इसमें ये पल्स हीटर लगा लेंगे। इसमें गियर बने रहते उसमें फंस जाएगा तो इजीली ये इसमें आ जाएगा। तो ये आ चुका है। अब हम इसे स्क्रू ड्राइवर की सहायता से टाइट कर देंगे और स्क्रू ड्राइवर की सहायता से ये खुलेगा। तो हम फटाफट इसको टाइट कर देते हैं। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और घंटी वाले आइकन को भी दबा लें ताकि आपको इसी तरह के वीडियो सबसे पहले मिल सकें। तो ठीक है, ये हमारा अच्छे से टाइट कर लेना है।
इसको मैं फुल ताकत से टाइट कर दूंगा, नहीं तो फिर ये टाइट नहीं होगा तो फिर से दिक्कत आने लग सकती है अपनी। तो मैं इसको अच्छे से टाइट कर दिया हूँ। इसमें ऊपर एक कैप रहती है, इसको भी हम लगा देंगे। बड़ा इजी रहता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। अब आती है हमारी बारी टेस्टिंग की। तो हमने कुछ कपड़े डाल दिए इसमें, अब हम इसको ऑन करने वाले हैं। तो इसको चलिए अब हम ऑन कर देते हैं। इसको मैं प्रोग्राम डालता हूँ स्पिन का और हम इसे फिर टेस्ट करेंगे। कुछ वेट करेंगे, थोड़ा टाइम लेती है चालू होने में। तो ये देखिए अब हमारी वॉशिंग मशीन चालू हो चुकी है और देखिए अब इसमें कोई भी ऐसे साउंड नहीं आ रहे होंगे। ठीक है दोस्तों, ये हमारी जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो चुकी है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।